दोस्तों, आप जब भी मार्केट में टायर ख़रीदने जाओ तो अच्छी तरह चेक कर लो कि ये टायर रिपेयर शुदा है या असली है, क्योंकि टायर ऐसे रिपेयर करते हैं पता नहीं चलता कि ये असली है या रिपेयर है। अच्छी तरह चेक करके लो ताकि आपको नुकसान ना हो। ये देखो, अगर ये वीडियो देखो कैसे ये रिपेयर करता है, बिल्कुल असली की तरह बना देगा इस टायर को। ये अभी मशीन में डालेगा, इसकी गुड्डी बन जाएगी सारे की। ज़बरदस्त है। अभी इसकी गुड्डी बना देगा, बिल्कुल असली की तरह लगेगा। ख़रीदते वक्त अच्छी तरह चेक कर लो ताकि आप लोगों को नुकसान ना हो। ये लो, असली की तरह बन गया।